चमेली जी, आपका बॉयफ्रेंड आपको दिल से कॉल कर रहे हैं। प्लीज आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए, आपका कॉल कट जाएगा। चमेली जी, आप कॉल क्यों नहीं उठा रहे हैं? आपका बॉयफ्रेंड आपको दिल से याद कर रहे हैं। आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए, आपका कॉल कट जाएगा। किसी अर्जेंट बात होगा चमेली जी, आप बात कर लीजिए। आपका बॉयफ्रेंड आपको दिल से याद कर रहा है। प्लीज आप जल्दी ही कॉल उठा लीजिए। कॉल क्यों नहीं उठा रहे हैं चमेली जी? आपका कॉल कट जाएगा। आपको दिल से आपको याद करे चमेली जी, आप जल्दी कॉल उठा लीजिए, आपका कॉल कट जाएगा। प्लीज आप